अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम इस एम्पलीफायर का सबसे पहले आवाज़ को सुना रहे हैं। तो आप लोग सुन पा रहे होंगे कितना ज़बरदस्त आवाज़ है। शायद आप लोग इस तरह के आवाज़ को कभी देखे होंगे और कभी रिपेयर भी किए होंगे। तो चलिए यहाँ पर हम फटाफट इसके काम को शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हमें ये करना है कि आखिर आवाज़ ये आ रही है कहाँ से और कैसे ये हमें रिपेयर करना है। तो यहाँ पर देखिए, हम जो काम अभी करने वाले हैं, आप लोग वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको ये अच्छी तरह से मालूम हो जाए कि ये प्रॉब्लम जो आया कहाँ से आया है और क्यों आया। तो देखिए, यहाँ पर हम सबसे पहले इस स्विच को खोल रहे हैं और इस स्विच पे जो 4 वायर जुड़ा हुआ है, इस 4 वायर में से 2 मेन बोर्ड से यानी कि 12 वोल्ट सप्लाई से होकर 5 वोल्ट के लिए इस स्विच पे दिया है, और दूसरा जो 2 वायर जुड़ा हुआ है वो है यूएसबी पैनल का, वो भी 5 वोल्ट के लिए है। तो दोनों को यहाँ पर जोड़कर स्विच कनेक्शन बनाया है। तो अब यहाँ समझना ये है कि 5 वोल्ट जो सप्लाई हमने यहाँ पर दिया, तो 5 वोल्ट वाला इन और आउट दोनों हो रहा है, और ग्राउंड जो लगा हुआ है, ग्राउंड तो सही है, लेकिन दूसरे पिन पे वो ग्राउंड काम नहीं कर रहा है। दूसरे पिन पे ग्राउंड जो नहीं काम कर रहा है, तो इसका मतलब ये है कि स्विच मेरा ख़राब है। तो इसीलिए यहाँ पर हम आज इस स्विच को चेंज करने वाले हैं, और इस स्विच को चेंज कर लेने के बाद मैं अभी ये भी नहीं कह सकता कि हो ही जाएगा। तो आप लोग वीडियो को इसीलिए हम बोल रहे हैं कि लास्ट तक देखिएगा, ताकि आपको ये पता चल जाए कि इस स्विच को चेंज कर लेने के बाद ये काम मेरा कंप्लीट हुआ है या नहीं हुआ। अगर हो गया है तो आपके पास भी इस तरह से कड़कड़ाहट फड़फड़ाहट की आवाज़ आ रही है, तो आप भी इस तरह के स्विच को चेंज करके कंप्लीट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर फटाफट हम इसके स्विच का कनेक्शन करके फिटिंग वुटिंग करके लास्ट में एक बार आपको आवाज़ भी हम सुनाएंगे। तो जब तक हम स्विच का कनेक्शन कर लेते हैं, तब तक आप लोग अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके हमें बेहद सपोर्ट करें, ताकि मैं भी खुश रहूं और आप तक भी वीडियो आती रहे और आप भी इससे फ़ायदा उठाते रहें। और अपने दोस्तों तक शेयर ज़रूर कर दें, ताकि कोई घर पे चाहता है कि हम अपने से कर लें तो आप भी कर सकते हैं, कोई बात नहीं। तो चलिए यहाँ पर देखिए, स्विच का कनेक्शन करने में थोड़ा सा समय लगेगा, क्योंकि अकेले वीडियो भी बनाना है, काम भी करना है, सब कुछ अकेले ही करना पड़ रहा है। तो आप लोग अगर देख रहे हैं और आप चाहते हैं कि एम्पलीफायर 9 वाट एलईडी, चाहे किस इलेक्ट्रिक से जुड़ी जितनी भी चीज़ें हैं, सभी चीज़ के लिए आप किसी भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन को देख सकते हैं और कमेंट बॉक्स में लिख कर भेजें, ताकि मैं उसको देखकर बिल्कुल मैं आप तक वीडियो को पहुंचाऊं। तो देखिए, 2 वायर को हमने यहाँ पे कनेक्शन कर लिया है और यहाँ पर 2 बचा हुआ है, तो इसको भी हम पूरा कर लेते हैं। उसके बाद लास्ट में टेस्टिंग भी हमें करना है। इस तरह का आवाज़ जब से हम काम कर रहे हैं, तब से आज हमें ये पहली बार इस तरह का आवाज़ सुनाई दिया है, और इसको हम रिपेयर कर रहे हैं। इसीलिए हमने सोचा कि शायद आप लोग भी इस तरह से आवाज़ से परेशान हैं, तो आप लोग भी इस परेशानी को इस वीडियो को देखकर दूर कर सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पर स्विच का कनेक्शन बिल्कुल मेरा कंप्लीट अब हो चुका है, और इसको हम जिस तरह से पहला स्विच लगा हुआ था उसी तरह से इसको फिर से हम कस लेते हैं, और कस लेने के बाद एक बार चला कर भी हम देख लेंगे। तो देखिए, यहाँ पर हमें कसने के लिए, क्योंकि इसमें जगह बहुत कम है, इसीलिए थोड़ा सा समय लग रहा है। तो देखिए, पंखे से जुड़े जितने भी कारण होते हैं वो भी आप
कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मेरा एक दूसरा और चैनल है, उसके ऊपर वीडियो डालकर मैं दे दूंगा और उस चैनल का भी नाम बता दूंगा ताकि आप उस चैनल पे जाकर देख सकते हैं। और उस चैनल का नाम है SY फैन रिपेयर। तो उस पे फैन से जुड़ी जितनी भी समस्याएं हैं उस पे मिलेगी। तो आप लोग इस चैनल पे और उस चैनल पे जुड़े रहें ताकि आपका समस्या बिल्कुल हल होता रहे। तो देखिए लगभग ये अब फिटिंग होने ही वाला है। तो देखिए अब मेरे ख्याल से हो चुका है और यहाँ पर अब मैं चालू करके आप लोगों को आवाज़ सुना रहा हूँ। तो देखिए मोबाइल मेरे हाथ में रखा हुआ है और इसको हम ऑन कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर अब आवाज़ को आप लोग ध्यान से सुनिएगा। तो देखिए आवाज़ कितनी बेहतरीन आने लगी। तो बस आप लोग इस वीडियो से कुछ न कुछ ज़रूर सीखे हैं। अगर कुछ कमी नज़र आए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखें। कल मिलेंगे। थैंक यू, शुक्रिया, खुदा हाफ़िज़।